आपस में सुलह कराने की प्रमुखता। प्रिय मित्रों और साथियों, अल्लाह के रसूल अकरम ने फरमाया है कि प्रति सोमवार तथा जुमेरात को अल्लाह ताला हर मुस्लिम व्यक्ति को क्षमा कर देता है, सिवाय आपस में दो बातचीत करने वाले मुसलमान व्यक्ति को। अल्लाह कहता है तुम इन्हें, इन दोनों को छोड़ दो, यानी दो मुसलमान आपस में बातचीत बंद किए हुए हैं, तो अल्लाह ताला कहता है तुम इन दोनों को छोड़ दो, यहाँ तक कि ये आपस में सुलह कर ले, तब इन्हें माफ़ किया जाएगा, क्षमा किया जाएगा।